अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल लाइफ विद उम्मे। तो कैसे आप सब लोग, उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। तो आज के व्लॉग में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक तो ग्लेड क्लीनिंग और दूसरा जो है ना एक ज़बरदस्त से कहवे की रेसिपी, जो कि वेदर चेंज के हवाले से जो हमारे असरात होते हैं ना गले वगैरह पे, खराशी वगैरह, तो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। बनाना अच्छा जी, स्टार्ट ये करते है हैं। मलट्ठी है। ये मैं पंसारी की शॉप से लेके आई हूँ। मैं 20 रुपए की लेके आई थी और हाफ को इसमें से मैंने जो है ना वो यूज़ कर लेना, और हाफ मैंने रख लिया नेक्स्ट टाइम के लिए। ये कुछ इस टाइप की होती है। मैंने इसको डाल के ना कुंडी में, तो इसको मैंने ज़रा थोड़ा सा पीसेस कर लिए हैं इसके, इस तरीके से। और एक ये चीज़ हो गई। दूसरा जो इसमें चीज़ें जाएंगी वो है ये अदरक है। इसको मैंने स्टील की प्लेट में जो है ना वो कर लिया था क्रश। आप कद्दूकश से भी कर सकते हैं। ये छोटा चम्मच सौंफ का लिया है, और ये 4-5 जो काली मिर्चें ली हैं, 4-5 लौंग है और 4-5 इलायची, उनको मैंने खोल लिया, और साथ में ये दालचीनी के पीसेस हैं। बस इतनी ही चीज़ें डालेंगे। यहाँ पे जो है ना मैंने 9 कप तकरीबन पानी के लिए उनको बॉयल आने के लिए रख दिया था। तो उतनी देर में मैंने वो चीज़ें रेडी कर ली हैं। बस इसको जैसे ही बॉयल आता है तो इसमें वो चीज़ें ऐड कर देंगे। यहाँ पे जो है ना मैंने सारी चीज़ों को कंबाइन कर लिया है। और ये 9 कप पानी जो है ना, मतलब इसको हमने इतना कप पकाना है कि 4-5 बॉयल अच्छे तरीके से आ जाएं इन चीज़ों को डालने के बाद। तो मतलब ये 9 के 8 कप रह जाएं, या 10 कप आप बना रहे हैं तो 10 के 9 कप रह जाएं। मतलब एक कम जो है ना पानी पकने में कम हो जाए, उसका सारा जो असर है ना स्ट्रक्स वगैरह वो सारा इसमें आ जाए। अब बॉयल आ रहा है तो ये सारी चीज़ें, और दालचीनी का तकरीबन मैंने, दालचीनी कह रही हूँ, अदरक का तकरीबन मैंने जो है ना 1 इंच का पीस लिया था। अब जो है मैंने सारी चीज़ें ऐड कर दी हैं। बस हमने इसको बॉयल देने हैं 4-5 अच्छे तरीके से। फिर ये हमारा रेडी हो जाएगा। थोड़ा सा ठंडा करेंगे, फिर मैं आपको नेक्स्ट बताती हूँ। इसमें तकरीबन जो है ना 5-6 जो अच्छे तरीके से आ रहे हैं, और उसकी क्वांटिटी भी थोड़ी सी कम हो गई है। बस ये हमारा रेडी है। अच्छा, इसका कलर भी बड़ा ज़बरदस्त आ गया है। ये मैं मसूरा को पिलाने लगी हूँ, वो भी छोटी है, तो मैंने इस कप को ज़्यादा ना फिलअप नहीं किया। फिर इसको ये पिला के चेक करती हूँ। बस ये एक चीज़ का ध्यान रखना है, इसको रेडी होने के बाद ना इसमें हमने 1 चम्मच जो है वो शहद का ऐड कर लेना, या चीनी 1 चम्मच डाल के, तो उसको मिक्स करके फिर हमने इसको यूज़ करना है। अगर थोड़ी सी इसमें जो है ना वो जायका टेस्ट और इसका अलग होता है, तो इससे ज़रा ना मीठा टेस्ट हो जाएगा और आसानी से पिया जाएगा। गला ख़राब, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, इवन के जो आपके गले में खराशियाँ वगैरह होती हैं ना, तो उसके लिए भी बड़ा ही इफेक्टिव है। उसके लिए बड़ा अच्छा ज़बरदस्त चीज़ है उसके लिए। तो 2-3 दिन के इस्तेमाल से ना आप इसका फ़र्क जो है ना वो खुद देखेंगे। तो इसके बाद ना मैं क्लीनिंग वाली साइड पे आ गई थी। मैंने एक रूम के जो जाले वगैरह उतार लिए थे, तो उसके बाद मेरे हस्बैंड आ गए थे। तो उन्होंने जब देखा मैंने ब्रश पकड़ा हुआ है, तो वो लेके ना उन्होंने कहा चलो मैं गेट की सफाई कर देता हूँ। तो ऊपर ना इतनी मतलब डस्ट वगैरह आती है ना बाहर से, कि बिल्कुल ये जो गेट का ऊपर वाला पोर्शन है ना, ये सारा बंद हो जाता है। इतनी ज़्यादा डस्ट और काली मैल सी जमी हुई थी ऊपर। बस पहले हमने इसको जो है ना डंडे के साथ, जिसको झाड़ के ना वाइपर के साथ, तो सारी इसकी डस्ट वगैरह नीचे गिर गई थी, तो फिर इसको वॉश कर दिया था। क्योंकि जब भी कोई गेस्ट वगैरह या कोई भी आता है ना घर में, तो फर्स्ट इंप्रेशन जो है ना वो गेट से ही पड़ता है, कि वही जब सब बाहर से हमें गंदा नज़र आ रहा हो तो बड़ा अजीब सा लगता है गेट भी, और ऊपर से जो जाली वगैरह लगी हुई है ऊपर। 2-4 महीनों के बाद ना इसको मस्त जो है ना वो क्लीन करना पड़ता, नहीं तो ये बिल्कुल बंद हो जाती है, इसमें से एयर भी नहीं गुजर पाती। कि गर्मी भी आ रही थी, तो एयर वगैरह की क्रॉसिंग के लिए ना इसको हमने कहा चलो क्लीन कर देते हैं, ताकि जो है ना ज़रा अच्छा हो जाए गर्मी में, क्योंकि सारा घर बंद था, सिर्फ इधर से ही एयर आती थी। बस जब गेट की हो गई क्लीनिंग और ऊपर जो है इसकी जाली की भी, तो उसके बाद जो है ना वाइपर वगैरह मार के मैंने थोड़ा रेस्ट किया। तो उसके बाद जो है फिर मैंने कहा चलो, शर्ट पड़े हुए थे पिछले साल की मेरी ना कटिंग होने वाली, और तब तो मैंने किए नहीं थे, तो अब जो मैंने निकाल लिए थे, मैंने कहा चलो अभी नए कपड़े तो नहीं लेके आए, चलो इनको ही जो है ना मैं कटिंग करके तो इनको 1 बाय 1 करके ना इसको स्टिच कर लेती हूँ। बड़ा खूबसूरत कलर था ये, बड़ा प्यारा कलर था, सफ़ायर की शर्ट है। तकरीबन 700-800 में मैंने परचेज़ की थी। तो लास्ट टाइम मैंने आपको इसकी जो है ना शेयर भी किया थी, इसकी वीडियो भी। बस ये शर्ट कटिंग के बाद जो है ना इसको मैंने गला वगैरह भी काट लिया था। बड़ा ज़बरदस्त था ये ना, इसका जो प्रिंट था मुझे बहुत ज़्यादा पसंद था। टेप में जब जहाँ कहीं भी रखती हूँ वहाँ पे मैं रख के भूल जाती हूँ, तो पता नहीं किसी प्रीवियस सूट में मैंने कटिंग करके उसके साथ ही कहीं रख दिया था, उसके जो बचा कुचा पीसेस होते हैं ना उसके साथ ही, तो मुझे मिल नहीं था रहा। फिर मेरे पास ये ना एक एक्स्ट्रा रखा होता है, ये जो कमरों वगैरह को मतलब ये मेजर करने के लिए जो होता है मिस्त्रियों वाला इंची टेप, तो वो मेरे पास पड़ा हुआ था। मैं उसको फिर फटाफट उसको निकाल लेती हूँ, दूसरी ऑप्शन मेरे पास वही होती है।
तो शर्ट की कटिंग के बाद जो है ना मैंने आ गई थी रूम में सर्दियों के ये कपड़े जो है ना एक दो किस्तें जो है ना इसकी पहले भी हम कर चुके थे, मतलब निकाल दिए थे मैंने, तो बच्चों के भी निकाल दिए थे। तो बस आज मेरे और हस्बैंड के रह गए थे, तो मैंने कहा चलो इनको भी आज बाइंड अप करती हूँ। ज़रा मेरे रूम की हालत को ना थोड़ा सा इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि बेड के ऊपर ब्लैंकेट पड़ा हुआ था, तो मैंने बस वहीं पे हटा गया। मैंने कहा पहले इनको इन चीज़ों को समेटूँ। और यहाँ पे ना इस शॉपर में मेरे वो वाले सॉक्स पड़े हुए हैं जो साइज़ सर्दियाँ मुझे नहीं थे मिले पहनने के लिए, मतलब मैं खुद ही रख के ना इनको भूल गई हुई थी, और अब मिले हैं जब मैं ना सर्दियों वाले कपड़े निकाले ना तो फिर ये बरामद हुए हैं। ऐसा भी हो जाता है कभी कभी कि मैं खुद जो बड़ी परेशान हुई, सारी सर्दियाँ मैं ढूंढती रही इनको और मिलने का ना, और पड़े बिल्कुल सामने ही हुए थे, शॉपर में थे, स्टाइलो का शॉपर था। तो मैं ऐसे ही समझ रही कि नहीं ऐसे ही इसमें कुछ और पड़ा हुआ, मैंने देखा ही नहीं, मैंने था कि ऐसे मैंने शॉपर फोल्ड करके रखा हुआ है। तो जब मैंने सर्दियों वाले सारे कपड़े निकाल लिए ना, केबल खाली किए, तो उसमें से ये भी बरामद हो गए फिर साथ ही। कुछ शॉल्स वगैरह मैंने ना बाहर रहने दी, तो मैंने कहा अचानक से भी कभी मौसम चेंज हो जाता है तो तब यूज़ हो जाए। और ये जो स्वेटर मैं आपको दिखा रही हूँ ना, इसके साथ की मेरी शॉल भी है, और ये मेरी सासू माँ ने ना मेरी शादी पे बनाया था, मतलब मेरे जहेज़ होता है, क्या होता है, सॉरी जहेज़ में नहीं, बरी में था ये मेरी, जो इन लॉज की तरफ से होती है ना बरी, तो उसमें ये मेरी सास ने ना अपने हाथों से ये बुनाई की थी इस स्वेटर की। तो खैर मैंने बहुत साल ये पहना है, और अब जो है ना मुझे अनफिट सा हो गया है, क्योंकि ये ज़रा स्मार्ट पीपल के लिए मैंने कहा चलो नेक्स्ट ईयर जो है ना फातिमा को आ जाएगा। तो बटन वगैरह भी मैंने नहीं थे लगाए, मैंने कहा नेक्स्ट ईयर उसको बटन लगा के ना उसको मैं बनवा दूँगी। तो बस आज जो है ना मैं ये कपड़े वगैरह समेटे हैं और गेट की क्लीनिंग की है, शर्ट की कटिंग की है। बस आज का व्लॉग था यहीं तक, और इतनी सी हिम्मत थी आज मेरे अंदर। तो बस इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिएगा। टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ। अल्लाह।